अस्सलामुअलैकुम वंस अगेन इन ट्री कॉर्नर। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान टूर टू ऑस्ट्रेलिया 2019। पहला ही मैच बारिश की वजह से डूब गया। जैसे कराची में हुआ था श्रीलंका के खिलाफ, पाकिस्तान जो है अपना पहला वनडे नहीं खेल पाया था। उसी तरीके से जब पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया टूर के लिए गया और उस वक्त आज जो पहला मैच था, पाकिस्तान पहला मैच जो है वो हारने के बहुत करीब था, क्योंकि अगर 5 ओवर हो जाते और 30 से ऊपर वो स्कोर कर चुके थे तो 34 रन चाहिए थे डीएलएस मेथड के तहत, जो कि नहीं हो सका और इस वजह से मैच को अबंडन करार दे दिया गया और ख़त्म कर दिया गया, टाई करार दे दिया गया। तो सारे यही पूछ रहे थे कि मैच कौन जीता कौन हारा, क्योंकि बहुत से लोग कंफ्यूज हैं। वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान हार गया, लेकिन खबर ये है कि पाकिस्तान हारा नहीं बल्कि मैच को अबंडन करार दे दिया गया बारिश की वजह से। और जितना मैच खेला गया अगर हम उसकी बात करें तो सबसे पहले फ़ख्र वेरी वेरी डिसअपॉइंटिंग कि जब वो स्कोर करते हैं तो अच्छा स्कोर करते हैं, लेकिन जब वो नहीं करते तो फिर डल। एक ओपनर को तकरीबन 40 और 30 रन ये कम से कम दे के जाना चाहिए, तो वो स्कोर अब जो है ना नहीं। और दूसरी तरफ बाबर अपनी कैप्टनसी तो कर रहे हैं, लेकिन अपनी बैटिंग को उन्होंने जो है ना लाजवाब किया। पहले मैच में 50 की, लेकिन जो सबसे मुझे डिसअपॉइंट है, जो सबसे ज़्यादा मुझे मायूसी है, वो किसकी तरफ से, हारिस की तरफ से। अगर हारिस अपनी टाइमिंग और अपनी क्लास की तरह खेलें तो वो कंप्लीट बाबर आजम है, लेकिन बहुत माजरत से वो नहीं कर सके। स्लोग लगाने के लिए चले गए और वो भी स्टॉक जैसे बॉलर को, और वेरी बैड। और अगर हम बात करें पाकिस्तानी बैटिंग लाइन की तो नंबर 4 पे रिजवान आए। क्लेवर तो थे, सारा कुछ था, लेकिन कहीं ना कहीं वो जो एक 4 नंबर का स्पोर्ट है वो रिजवान फील नहीं कर सकेंगे। उनकी जगह किसी और को सोचना पड़ेगा। सिलेक्शन जो है बेहतर बनाने की ज़रूरत है, बॉलिंग में भी और जो है बैटिंग में भी। अगर हम बॉलिंग की बात करें तो इरफान ने बहुत मायूस किया। 26 रन एक ही ओवर में दे गए और 31 उन्होंने 2 ओवर्स में दिए, और ना कोई स्विंग ना कोई मूवमेंट। सारे ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इमाद वसीम आएंगे और अपनी जो है तेज़ और पेस के साथ वो बॉल करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।